गांव बहुत ही खूबसूरत था हम यहाँ पे खुश आबाद थे फिर अचानक ग्लोफ ने यहाँ पे तबाही मचा दी हमारे घर तबाह हो गए हमारे जर ज़मीन तबाह हो गई इस सैलाब की तबाहकारियों का जब अंदाज़ा लगाया गया वो तकरीबन 30 अरब डॉलर के करीब है जो कि पाकिस्तान की मजमू आदमी का तकरीबन दस है मैं और मेरी टीम जो है ना वो आज यहाँ पर आइस टूपा बनाने आए हैं आइस टावर बनाने आए हैं बहुत सारे जो क्लाइमेट चेंज के थ्रेट्स हैं इन टर्म्स ऑफ बायोडावर्सिटी इन टर्म्स ऑफ इन टर्म्स मेनी मोर थिंग्स तो उनको भी एडजस्ट करने के लिए ग्लेशियर ग्राफ्टिंग एक अहम टेक्निक है का यह इलाका जमीन का थर्ड पोल यानी तीसरा कुतब कहलाता है वजह है शिमाली और जनूबी कुतबैन से बाहर यहां मौजूद ग्लेशियर्स की सबसे बड़ी तादाद इन ग्लेशियर्स से जन्म लेने वाले चश्मे नदी नाले और दरिया करोड़ों लोगों की ज़िंदगियों की जमानत हैं। मगर गर्म होता कुर हवाई इन खदशात में इजाफा कर रहा है कि हमारी आने वाली नस्लें शायद ही ये मंजर देख पाए मालियाती एतबार से ये ग्लेशियर्स पूरी दुनिया के लिए अहम हैं और इनका तेज रफ्तार पिघलाव कई खतरात का सबब बना हुआ है जैसे ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं तो उसका जो नुकसान है उससे डेफिनेटली पूरे एक ग्लोबली और लोकल कम्यूनिटीज़ के ऊपर भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट आता है चाहे वो स्नो लेप स्पीशीज़ हों चाहे उसका एग्रीकल्चर के ऊपर इम्पैक्ट हो सैलाब हों ऐसे काफ़ी सारी इशूज़ जो हैं वो चैलेंज जो हैं वो उसकी वजह से आते हैं और ये तमाम तर ऑफ कोर्स ग्लोबल वार्मिंग की एक बहुत बड़ी वजह है मकामी आबादियों के लिए फौरी और बड़ा ख़तरा ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड्स यानी ग्लॉफ हैं जो इन ग्लेशियर्स के पिघलने से बनने वाली झीलें फटने से आते हैं और अपने रास्ते में आने वाली हर चीज़ को बहा ले जाते हैं 2022 के सैलाब की जो तबाहकारियाँ हैं वो हम सब ने देखी आ, सवा तीन करोड़ आ, अफराद इस सैलाब की मद में आए जिनमें से तकरीबन नब्बे लाख गर्बत की सतह से नीचे थे इस सैलाब तबाहकारियों का जब अंदाजा लगाया गया वो तकरीबन तीस अरब डॉलर के करीब है जो कि पाकिस्तान की मजमु आमदनी का तकरीबन दस फीसदा लगा सकते हैं मौसम ऐसे है। ही एक ग्लॉफ का निशाना दो हजार बाईस में खपलू शहर के करीब एक गाँव भी बना नुसरत फातमा और उनका खानदान भी उन सैकड़ों अफराद में शामिल है जो इस सैलाब की तबाहकारी का शिकार हुए पानी उनका सब कुछ बहा ले गया और पीछे फकत तबाही के निशानात बचे हमारा गांव है हमारे कुनेस है हमारा गांव बहुत ही ख़ूबसूरत था हम यहाँ खुश आबाद थे फिर अचानक गलोफ ने यहाँ पे तबाही मचा दी हमारे घर तबाह हो गए हमारे जर ज़मीन तबाह हो गए हमारे लोगों को एक ज, इस जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होना पड़े हमारे को, बहुत से फैमिलियों को बाहर शहरों में जाना पड़ा उनको रोज़गारी रो, के लिए उनको बड़े शहरों में जाना पड़ा हिम्मत हारने की बजाय यहाँ की मकामी आबादियों ने अपनी मदद आप का फैसला किया और हालात में खुद बेहतरी लाने की ठानी बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी कद्दू के डायरेक्टर एकेडमिक्स डॉक्टर जाकिर हुसैन जाकिर सदियों पर मुहित मकामी दानिश और जदीद अलूम के जरिए मौसमियाती तब्दीलियों के खिलाफ जंग लड़ने वालों की अगली सफ में शामिल हैं और उनका एक ताकतवर हथियार है ग्लेशियर ग्राफ्टिंग ग्लेशियर ग्राफ्टिंग इनफैक्ट ग्लेशियर फार्मिंग भी कहते हैं इसको ग्लेशियर ग्रोइंग भी कहते हैं ग्लेशियर सीडिंग भी कहते हैं और वर्ड वेरी वर्ड ग्राफ्टिंग मीन्स जब हम एक आइस बल्क को ले जाके किसी परमाफरास लेवल पे रख लेते हैं एक क्रिटिकल आइस मास को तो वो उसके साथ फ्यूज़ होके एक बिगर आइस मास बन जाता है और वो आइस मास फिर थ्रू एकमुलेशन जो है ना ग्रो करना शुरू कर देते हैं उसके लिए जो साइट सिलेक्शन है वो सबसे अहम है कि सिलेक्शन अगर हो जाए तो इसकी सक्सेस चांसेस मौजूद हैं और ये बल्तिस्तान की एक इंडिजीनस टेक्नोलॉजी रही है सेंचुरीज ओल्ड और देर आर मैनी ग्लेशियर्स नाउन एज ह्यूमन ग्राफ्ट ग्लेशियर्स मकामी अफराद इसे ग्लेशियर्स की शादी कहते हैं जो एक नया ग्लेशियर वजूद मिलाने का सबब बनती है चार हजार मीटर से जायद बुलंदी पर एक ऐसी जगह का अहम तरीन मरहला होता है जहाँ सूरज की रोशनी बरह रास्त ना पड़ती हो फिर मकामी अफराद दो मुख्तलिफ तरह के ग्लेशियर से बर्फ अपनी कमर पर लाद कर उस मकाम तक पहुंचाते हैं धूल जदा ग्लेशियर की बर्फ को नर जबकि शफाफ ग्लेशियर की बर्फ को मादा तस्वर किया जाता है बर्फ के इन टुकड़ों को एक कुएं नुमा गढ़े में पहलू ब पहलू रखा जाता है और साथ ही मुख्तलिफ चश्मों से लाया गया पानी भी फिर इस पर कोयले और भूसे की तह जमा दी जाती है दुआएं और रसूमात इस सारे अमल का हिस्सा रहती हैं अगर हालात साजगार रहे तो ये ग्राफ्टिंग 24 साल में एक मुकम्मल ग्लेशियर की शक्ल इख्तियार कर लेती है एक, एक सर्टेन हाइट पे इसको हम ग्राफ्ट करते हैं जो 4000 मीटर अबव और 4000 मीटर से अबव अब आप देखें तो विंड से एकशन होती है रेन से एकोमोलेशन देन स्नो से एकोमोलेशन और जितने इसको मोटिवेट करने के लिए जो भी फैक्टर्स है वो बेसिकली उसमें काम करते हैं और उस इन्वायरमेंट को स्टडी करने के लिए बेसिकली साइंटिफिक जो स्टडी है हमने इन कर दिए हैं चुंदा से करीब 100 किलोमीटर दूर बल्तिस्तान के इलाके खरमंग के छोटे से कस्बे पारी के बासी भी माहौलिया तब्दीलियों के सबब पानी की दस्तियाबी के मसले को हल करने के लिए एक मिसाली किरदार अदा कर रहे हैं यहाँ के नौजवान बुजुर्ग और जवान हर साल आइस टावर बनाने का काम जोशो खरोश से अंजाम देते हैं ये पाकिस्तान में आइस टावर तामीर करने वाली अवलीन टीम है ये पारी की कम्युनिटी को मैं जो बल्दिस्तान में है खरवांग के अंदर उनको मैं क्रेडिट दे दूंगा कि उन्होंने सेल्फ हेल्प बेसिस पे उन्होंने अपने एक आइस स्टूपा लगाया एंड दैट वाज वेरी सक्सेसफुल उन्होंने 2018 में स्टार्ट किया है तो हमारे प्रोजेक्ट ने फिर देखा कि ये बहुत इम्पेक्टफुल और वाइबल सोल्यूशन है कि जो क्लाइमेट चेंज के एडवर्स इफ़ेक्ट्स है उसको मिटिगेट करने के लिए तो हमने कहा है कि हम इस चीज़ को डॉक्यूमेंट भी कर लेंगे और इस चीज़ को जो है हम कम्युनिटी में प्रोजेक्शन भी इसको कर लेंगे और फिर वो लम्हा आन पहुंचता है जब मजीद 2000 फुट बुलंदी पर मौजूद चश्मे से पानी लाने वाले पाइप को चटानों पर बिछाए गए फवारों से जोड़ा जाता है इन फवारों से निकलने वाला पानी फुहार की शक्ल में खुश्क पत्थरों और चट्टानों पर बरसने लगता है रंगों की कौसिक गुजा भी जैसे इन कारकुनों की मेहनत को सलाम करती है मैं और मेरी टीम जो है ना वो आज यहाँ पर आइस टोपा बनाने आए हैं आइस टावर बनाने आए हैं जो कि हम पिछले सात सालों से हमारी कम्युनिटी अपनी जो अपनी मदद आपके तहत बना रही है और इस इस साल 2024-25 का जो है सीज़न जो है इसका पहला आइस टावर और आज का पहला हमारा दिन था तो हमने तकरीबन काम मुकम्मल कर दिया है फुहार की शक्ल में फैलने वाला ये पानी जब सिफर डिग्री से कम दर्जा हरारत पर चटानों पर गिरता है तो बर्फ की शक्ल कर चुका होता है तीन से चार महीनों तक मुसलसल जमा होने वाली ये बर्फ जैसे छोटे छोटे पहाड़ों की शक्ल इख्तियार कर लेती है अंदाजा है कि पारी के करीब बनाया गया आइस टावर छह मिलियन लीटर से ज्यादा पानी जखीरा करता है जो फिर साल के अवली महीनों में पीने और काश्तकारी के लिए दस्तियाब होता है यह आइस टावर बनाने से पहले ना पानी की बहुत कमी थी और पानी लाने में हमें बहुत दुश्वारी होती थी हमें रात सात सात रातों तक हम औरतों को अक्सर ज़्यादातर औरतें देती ना ज़्यादातर यहाँ पर पानी तो जागना पड़ती थी अभी जब से ये बनाया अल्हम्दुलिल्लाह एक रात भी हमने नहीं जाग बस दिन में ही पानी देते पानी देने में हमें आसानी हुआ है और हमारी फसल भी सही तरह उगी है बढ़ती आलमी हिदत और कुर हवाई के दर्ज हरारत में इजाफे के सबब ग्लेशियर्स के पिघलने की रफ्तार भी तेजी से बढ़ रही है और इसी मुनासबत से मकामी आबादियों के लिए खतरा भी ग्लोव से लोगों की जिंदियां बचाने के लिए यू एन डी पी ने पाकिस्तानी हुकूमत और दीगर इदारों के साथ मिलकर अर्ली वार्निंग सिस्टम मुतारफ़ कराया है आपस में मरबूत ये निज़ाम किसी ग्लॉफ की सूरत में लोगों की जिंदगी बचाने में अहम किरदार अदा कर रहा है जो हाईली लीवन वैलीज डिपार्टमेंट ने हमें दी है उन सिक्सटीन वैलीज में 205 जो है इंस्टॉलेशंस हमारी हो रही है जिसमें लेक लेवल गेजेस जिसमें रिवर गेजेस जिसमें ऑटोमेटिक वेदर स्टेशंस जिसमें रेन गेजेस और जिसमें वार्निंग पोस्ट तो ये बेसिकली एक दूसरे के साथ भी कम्युनिकेट कर लेंगे तो ये बेसिकली किसी भी अनसर्टेनिटी को कम्युनिटी तक टाइमली इंटीमेट कर लेंगे वो अलार्म जनरेट कर देगा और उससे ये होता है कि ह्यूमन लाइफ्स की सेफ्टी के लिए बेसिकली ये किया गया है तामीर के बाद इन स्टेशनस की देखभाल की जिम्मेदारी मकामी रज़ाकारों के जिम्मे है आबिदीन ख़ान भी उन रजाकारों में शामिल हैं और एक अर्ली वार्निंग सिस्टम स्टेशन की देखभाल करते हैं अभी जो हमारे पीछे जो आपको नज़र आ रहा है जो अर्ली वार्निंग सिस्टम लगे इससे न सिर्फ़ हमें जो है फ़्लड के बारे में पहले से थोड़ा वो हमें पता होता है बल्कि इस के ज़रिए हम जो है न सिर्फ़ लोगों की ज़िंदियाँ बचा रहे हैं बल्कि लोगों की वो माल मवेशी और दीगर चीज़ों को भी हम पहले से ही हम उनको वहाँ से एक करके उनकी हिफाजत कर रहे हैं गुज्त चंद सालों के दौरान डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन जाकिर की निगरानी में दर्जन क्राफ्ट हो चुके हैं 2018 में यासिर और उनकी टीम ने जो आइस टावर बनाने का सिलसिला शुरू किया था आज वो गिलगित और बल्तिसान में दो दर्जन के करीब मकाम तक फैल चुका है आलमी माहौलियाती तब्दीलियों के असरात से निटने और मकामी आबादियों को उनके खतरात से बचाने के लिए कोशाँ ये अफराद मुस्तकबिल के बारे में बहुत पुरीद हैं जी इन हमारा जो बेबी ग्लेशियर है बोंग बेगा हमारी टीम का विज़न है 2050 तक जिन जिन इलाकों में पानी की किल्लत का सामना है वहाँ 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 पर आइस टूपा बनाएँ और पानी की किल्लत को दूर करें और मेरे पीछे इस वक्त जो देख रहे हैं आइस्टोपा हमने बनाया है इसको पूरे एरिए में फैला दें मैं अपनी पुरानी ज़िंदगी बहुत याद आती है मेरा ख्वाब है कि हमारे गांव फिर से आबाद हो जाए और जो यहाँ से चले गए थे वहाँ से दूसरी जगह चले गए थे वो वो फिर यहाँ पे आके आबाद हो जाए सब एक साथ हो जाए सब खुशहाल रहे मेरा ख्वाब है कि गुलाब का भी कोई ख़तरा ना हो आज ये तेरा ये मेरा नहीं है ये हमारा इशू है आप अगर अपने ये अब वो वक्त नहीं है कि अगर आप अपने घर पे कुछ कर रहे थे तो उसका इम्पैक्ट जो है वो दूसरे के घर पे नहीं आएगा अब मेरे तेरे से हमें निकलना है हमारे के लिए सोच रहा है हमने अपनी ज़िंदियाँ गुजार ली हैं लेकिन हमारे आने वाले बच्चे जो हैं क्योंकि बेशक हम कहते हैं कि यूथ हमारा कल है लेकिन मैं समझती हूँ कि यूथ आज है